सीट बेल्ट बांध लो, क्योंकि आज हम अपने क्लेमेशन दोस्तों के साथ एक अद्भुत सफर पर जा रहे हैं। मिलो कवि से, एक नटखट छोटा क्ले का बना लड़का जिसका एक बड़ा सपना है। वो बादलों को छूना चाहता है। एक धूप वाले दिन कवि ने तय किया कि अपने सपने को सच करने का समय आ गया है। उसने अपने बैग में कुछ खाने का सामान, अपनी पसंदीदा किताब और हाँ, अपनी लकी लाल टोपी भी पैक की। सबसे पहले कवि अपने दोस्त मीरा के पास गया, जो एक चालाक क्ले की बनी लड़की थी और जिसके पास हमेशा सबसे अच्छे आइडियाज होते थे। मीरा, मुझे आसमान में जाना है, कवि ने उत्साह से कहा। मीरा ने कुछ देर सोचा और फिर मुस्कुराई। मुझे पता है क्या करना है, उसने कहा। फिर उन्होंने रंगीन क्ले से एक गर्म हवा वाला गुब्बारा बनाना शुरू कर दिया। उन्होंने क्ले को रोल किया, दबाया और उसे एक बड़ी टोकरी और एक विशाल गुब्बारे का आकार दिया। ये बहुत मेहनत का काम था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। जल्द ही उनका सुंदर गर्म हवा वाला गुब्बारा तैयार था। कवि और मीरा टोकरी में चढ़ गए और एक हल्के धक्के के साथ वे हवा में ऊपर उठने लगे। ऊपर ऊपर और ऊपर वे चले गए। जैसे जैसे वे ऊपर तैरते रहे, उन्होंने अपने गांव को छोटा और छोटा होते देखा। पेड़ छोटे हरे बिंदुओं की तरह लग रहे थे और घर छोटे खिलौनों की तरह दिख रहे थे। अचानक उन्हें एक चहचहाने की आवाज सुनाई दी। ये चिंटू था, जो क्ले से बना एक दोस्ताना पक्षी था। हाय चिंटू, हम आसमान में जा रहे हैं, कवि चिल्लाया। चिंटू ने अपने पंख फड़फड़ाए और उनके साथ उनकी यात्रा में शामिल होने का फैसला किया। जैसे ही वे आसमान में उड़ान भरते रहे, उन्होंने सफेद मुलायम बादल, चमकीले इंद्रधनुष और एक टिमटिमाता तारा भी देखा। कवि ने हाथ बढ़ाया और एक बादल को छुआ। ये एकदम नरम और ठंडा था, बिल्कुल बुढ़िया के बाल की तरह। वह खुशी से हंस पड़ा, लेकिन जल्द ही हवा तेज होने लगी और गुब्बारा हिलने लगा। मीरा ने कस के पकड़ा और कहा, चिंता मत करो कवि, हम ये कर लेंगे। दोनों ने मिलकर सावधानी से गुब्बारे को तेज से निकाले गए। जब वे सुरक्षित रूप से उतरे, तो कवि ने मीरा और चिंटू को देखा। कमाल है, उसने कहा। उसकी आंखें उत्साह से चमक रही थीं। हमने कर दिखाया। मीरा और चिंटू खुशी से सहमति में चहचहाते हुए बोले और इस तरह दोस्ती की ताकत और थोड़ी सी क्ले की मदद से आसमान को छूने का कवि का सपना सच हो गया। याद रखना बच्चों, कल्पना और अनुभव से कुछ भी